हाय दोस्तों, अभी दूसरी कॉइल डालनी है। कैसे डालनी है देखिए। ये क्लॉकवाइज से मैंने कटिंग नहीं करी है, जोड़ रखी है इसमें दोनों कॉइल। तो ये स्टेप से ही पड़ेगी, क्लॉकवाइज ही पड़ेगी कोई। ये देखिए तरीका देख लीजिए। बीच में अब 2 स्लॉट छोड़ देने, 1 2 2 स्लॉट छोड़ के तीसरे से शुरू करेंगे डालना। ठीक है दोस्तों, मैं आपको डाल के दिखा देता हूँ। सावधानी से, कहीं छिले भी ना कॉइल। और ये देखिए दोस्तों, अब बीच में हम 2 स्लॉट छोड़ देंगे, 1 2 छोड़ के तीसरे में डाल देंगे। ये देखिए डाल दी। इधर भी हम 1 2 2 छोड़ के इसको भी डाल दें। समझ में ना आए तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ लेना दोस्तों। कॉइल आराम से डालिए, कोई जल्दबाजी ना दिखाएं, और कॉलर ज़रूर डाल दें, कवरिंग। एक ध्यान रखें, जब कॉलर चढ़ा रहे हो कॉइल एक भी बाहर ना हो, सारे कॉइल उसके नीचे ही दब जाएं। ठीक है दोस्तों, स्टेप से अच्छे से डालें। स्टेप से अच्छे से फैला के आराम से। वाइंडिंग करते समय जल्दबाजी ना दिखाएं और प्यार से एकदम आराम से कॉइल डालें। ठीक दोस्तों, और ये देखिए कॉइल डाल दी गई है। ठीक दोस्तों, फिर वही सेम टर्न घुमाइए क्लॉकवाइज स्टेप से। फिर अब देखिए दोस्तों, ये कॉइल मैंने यहाँ डाली ना। अब यहाँ ऊपर ये जो 2 खाने छोड़े ना, इसी के लिए छोड़े। अब ये कॉइल 2 खानों में पड़ेगी इस टाइप से, ऐसे। ये तो इजी है दोस्तों कि इसमें, क्योंकि एक स्लॉट में एक ही कॉइल पड़ रही है, इस वजह से ये इजी है और आसानी से काफ़ी स्पेस मिल जाता है। इसलिए टेबल फैन आराम से हो जाता है। ये फराटा टेबल फैन एकदम हाई स्पीड वाला है। ऐसे करके कॉइल डाल। ठीक है दोस्तों, बाद में भले इसको आप इतना जगह इसमें कि आप उसको एडजस्ट करके अच्छा सा बना सकते हैं कॉइल को। जब एक बार पड़ गई कॉइल तो उसके बाद आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं आसानी से। ठीक है दोस्तों, अब ये लास्ट का ये बच्चा है ना दोस्तों, इसमें डालेंगे ऐसे। फिर वही स्टेप से। ये देखिए दोस्तों, आराम से प्यार से एकदम, कोई जल्दबाजी ना दिखाएं। और
आराम से डालें, कोई दिक्कत नहीं। गरम बहुत हो रहा है इधर, देहरादून में गर्मी बहुत है दोस्तों। ये देखिए दोस्तों कोयल। और इधर फाइनल टच देते हुए ये मैंने स्टार्टिंग पूरी डाल दी। ठीक है दोस्तों, स्टार्टिंग कोयल मैंने पूरी डाल दी है दोस्तों। इसको थोड़ा सा अपने हिसाब से कोयल को थोड़ा सजा लूँगा। आप चाहें तो आप भी सजा सकते हैं इसको देखने में, ताकि अच्छा लगे। ऐसे अच्छे से अपने हिसाब से अपने हाथों से ऐसे सजा लें इसको अच्छे से। ये देखिए दोस्तों जैसे मैंने सजाया है, ये देखिए दोस्तों। ठीक है, ये देखिए दोस्तों ये कोयल देखिए अच्छा लग रहा है ना। अभी जब इसको बांध दूंगा मैं और अच्छा लगेगा। अभी ये स्टार्टिंग पड़ चुकी है, अब रनिंग डालूंगा मैं। ये रनिंग कोयल रखी है मैंने अभी, ये देखिए एक और ये दो कोयल रनिंग रखे हैं, सेम ऐसे पड़ेंगे अब। ठीक है दोस्तों, अब आपको पता चल ही गया। अभी जो खाली बीच में 6 छोड़े ना, अभी इन्हीं से शुरुआत होगी। ठीक है दोस्तों।